ले जी फाइनली लेफ्ट के एयर बैग रेडी हो गए हैं जो कि एक्सीडेंट की वजह से फट गए थे। बिल्कुल ओरिजिनल तरीके से हमने तैयार कर दिए। उसी तरह मोनोग्राम आ गया, उसी तरह स्टैंप आ गया, उसी तरह दाना आ गया। और ये इसका पैसेंजर साइड वाला, इसकी भी आप डाई देख ले, सेम उसी तरह आ गया। दाना वगैरह हर चीज़ उसी तरह आ गई। और ये भी रेडी हो गया। बाकी आप देख ले बिल्कुल न्यू तरीके से रेडी कर दी हमने। अगर किसी भी भाई ने कराने हो हमसे रब्ता करें, फ़ोन नंबर एड्रेस डिस्क्रिप्शन में है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक भी कर लें।